तो आपके सामने हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं। थैंक यू। ये आपने कुछ इनके सैंपल्स देखे। सोलर में अगर मैं सोलर पैनल टेक्नीशियन की बात करूं तो खाली सोलर की और कैटेगरी होती है जिसमें आप इसकी रिपेयर एंड मेंटेनेंस करते हैं। सो कुछ बच्चे इंस्टॉलेशन में जाते हैं सोलर पैनल। एयर कंडीशन एंड वॉशिंग मशीन का स्टूडेंट हूँ और ये हमारा प्रोजेक्ट है एयर कंडीशनर कूलर। इस प्रोजेक्ट को हमने वेस्ट मटेरियल से बनाया है और जैसे ये कूलर की बॉडी है, ये स्क्रब बॉडी थी, इसको हमने पेंट किया है और फिर ये मतलब तैयार हुआ है एयर कंडीशनर कूलर। इसको बनाने की जो लागत आई है वो 3000 रुपये है और ये एक ऐसा कूलर है जो कि हीट प्रोड्यूस नहीं करता है, इसलिए इससे वातावरण को कोई नुकसान नहीं है। आप हमें थोड़ा प्रोसेस समझाइए कि आपने ये कैसे बनाया इन वेरी बेसिक लैंग्वेज। ये कैसे बना, मतलब कूलिंग कैसे हो रही है इसमें? मैम इसके आगे जो फ़ैन के आगे है ना, हमने वो कूलिंग कॉइल लगा दिया, एसी का आता है वो पार्ट, वो हमने लगाया और नीचे कंप्रेसर लगाया। इससे मतलब कंप्रेसर में रेफ्रिजरेंट डाला है R134 का। वेरी नाइस। ये 300 रुपये में मात्र बना हुआ है। प्लीज बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर देम। सो आई जस्ट लाइक टू पुट माई डिटेल्स इन इट।